दूध, बिल्ली और चालाक चूहा। हर सुबह मोहन दूध बेचने आता और बाल्टी एक कोने में रख देता। पास ही एक बिल्ली छिपकर दूध पी जाती। एक दिन चूहा आया और बोला, हर रोज तुझे मुफ्त दूध मिलता है, मुझे क्या मिलेगा? बिल्ली बोली, तू ध्यान बटा, मैं दूध पी लूंगी। चूहा बाल्टी के पास दौड़ा। मोहन भागा आया और दोनों को पकड़ लिया। अगले दिन दूध के पास जाली थी। अब बिल्ली और चूहा दूर से ही देखते। मोहन मुस्कुराया, मेहनत का दूध है, चालाकी से नहीं मिलेगा। इसलिए इस चैनल को आप फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।